हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आज मैं आपको बताऊंगा कि जो आपका पुराना लैपटॉप होता है वो काफ़ी स्लो हो जाता है और उसमें एसएसडी इंस्टॉल कैसे करेंगे। ये हमारे पास WD की NVMe SSD है जिसको हम एसर वाले लैपटॉप में इसमें इंस्टॉल करने जा रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखते रहना, मैं आपको सारा कुछ बता दूँगा आपको कैसे कैसे इंस्टॉल करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको लैपटॉप के सारे स्क्रू ओपन कर लेने हैं। दोस्तों स्क्रू हैं जो ऑलमोस्ट ओपन हो चुके हैं। आपको ध्यान देना है, ये जो एसर लिखा हुआ है ना, इसके नीचे भी एक स्क्रू होता है, ये भी आपको सिंपली लूज कर देना है। उसके बाद आपके पास एक ऐसा ओपनर होना चाहिए जिसकी सहायता से आप लैपटॉप को खोल सकें। दोस्तों सिंपली आपको लैपटॉप को ऐसे कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो जो इसका कवर है वो ओपन हो चुका है। ये इसका इनबिल्ट मदरबोर्ड होता है। ये यहाँ पे हमारी SATA हार्ड डिस्क लगी होती है। ये जो पोर्ट होता है ना दोस्तों, जिसमें सिंगल कट होता है, वो NVMe का होता है। दोस्तों ये हमारे पास 240 GB WD की है जो कि 24 Mbps वाली रीड मेमोरी है। तो देखते हैं इसकी स्पीड क्या होती है, इसको करते हैं अनबॉक्सिंग। दोस्तों जो SSD है वो आपकी कुछ इस तरह से दिखती है। दोस्तों इसको लगाने से पहले आपको ये जो इसका लॉक होता है जो आप देख रहे हो, ये यहाँ से और यहाँ तक इसके उसमें लगती है, ये बीच में, ये स्क्रू आपको निकाल लेना है। देन उसके बाद ये सिंगल कट को देख के ध्यान से आराम से इसको अंदर की साइड प्रेस कर लेना है। दोस्तों SSD प्रेस हो चुकी है। दोस्तों अब सिंपली आपको इसको यहाँ पे प्रेस कर देना है। दोस्तों देख सकते हो जो SSD है वो हमने यहाँ पे लगा दिया है प्रॉपर तरीके से। वेट जो है WD की है 240। अब देखते हैं इसकी स्पीड क्या होती है। इसको लगाने के बाद आपको सिंपली कुछ नहीं करना, अपना जो लैपटॉप का कवर है वो लगा के और स्क्रू कट लगा देना है।
स्क्रू दोस्तों हमने टाइट कर दिए हैं मोस्टली। दोस्तों अब हमारा लैपटॉप है वो SSD लग चुकी है, ये विंडो डलने के लिए तैयार है। दोस्तों हम इसमें विंडो 10 UEFI डालेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पेन ड्राइव इंसर्ट कर लेनी है। तो सिंपली आपको पेन ड्राइव इंसर्ट करने के बाद आपके लैपटॉप की पावर ऑन करनी है। देन उसके बाद आपको F8 प्रेस करना है जिससे कि ये बूट मोड में जाए। दोस्तों जो लैपटॉप है वो बूट हो चुका है हमारा पेन ड्राइव से। अब हम इसमें नई विंडो इंस्टॉल करेंगे। दोस्तों जो विंडो पॉपअप है वो खुल चुका है, आप देख सकते हो। इसको हमने करना है नेक्स्ट इंस्टॉल। इसको हमने एक्सेप्ट कर लेना है। देन उसके बाद नेक्स्ट एडवांस। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो पार्टीशन आपके आगे हैं और ये जो अनलोकेटेड स्पेस दिख रहा है हमारा, यही हमारी SSD है। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद न्यू, अगर आप चाहते हो तो यहाँ से पार्टीशन भी बना सकते हो, लेकिन मैं सिंगल इसी में डाल रहा हूँ तो अप्लाई करके ओके। देन नेक्स्ट। दोस्तों विंडोज़ इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो चुकी है।
दोस्तों विंडो इंस्टॉल हो चुकी है, लगभग हमारी इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने वाली है। दोस्तों विंडोज़ इंस्टॉलेशन होने वाली है, तब तक मैं आपको दिखा देता हूँ इसके कुछ फीचर्स वगैरह। ये है M.2 2280 NVMe SSD, कंपेटिबल है ये आपकी विंडोज़ 10 8.1 के साथ। विंडोज़ 7 के साथ ये कंपेटिबल नहीं होगी। और प्लस इसकी 3 ईयर वारंटी, लिमिटेड वारंटी होती है। इसके बाद इसमें दे रखे हैं प्रोफेशनल इंस्टॉलेशन रिकमेंडेड द रैशनल सॉफ्टवेयर और यूजर मेंटेन पार्ट। दोस्तों इंस्टॉलेशन वगैरह तो मैंने आपको दिखाई दी कैसे करना है कैसे नहीं। उसके बाद हम देखेंगे कि ये जो इस पर लिखा हुआ है 24 MB पर सेकेंड रीडेबल, जो इसकी वो दिखा रखी है मेमोरी, उसको चेक कर लो। बाकी दोस्तों और अगर आपको कुछ पूछना हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना। Hi there, I'm Cortana, and I'm here to help. A little sign in here, a touch of Wi-Fi there. दोस्तों रिस्टार्ट होने के बाद आपके पास कुछ ऐसा पॉपअप खुलेगा। एक दो बार ये रिस्टार्ट और होगा शायद। दोस्तों यहाँ पे जो रीज़न इज़ राइट करके मांग रहा है, ये आपको सिंपली यही यूनाइटेड यूएसए कर देना, नेक्स्ट कर देना। इस पर कीबोर्ड लेआउट भी यूएस और इंडिया का सेम ही होता है, मैक्सिमम कुछ डिफरेंट नहीं होता है। ये कनेक्ट योर नेटवर्क मांग रहा है, यहाँ से आपको आई डोंट हैव इंटरनेट करना है। उसके बाद विद लिमिट सेटअप, यहाँ पे आप यूज़र नेम दे सकते हो, कुछ भी, मैं एसर ही डाल देता हूँ। देन नेक्स्ट एक्सेप्ट, यस एक्सेप्ट। दोस्तों यहाँ पे भी ये कुछ टाइम लेता है, 2-4 मिनट का। दोस्तों विंडो है वो तो हमारी प्रॉपर यहाँ पे डल चुकी है।
आप देख सकते हो जो हमने ये जो 240 GB की WD लगाई है वो आप देख सकते हो। दोस्तों आप देख सकते हो जो हमने WD की SSD इंस्टॉल की है वो 223 GB की आपको इसमें दिख रही है लोकल डिस्क सी में। और जो इसकी D ड्राइव है 1 TB की वो इसकी पुरानी जो हार्ड ड्राइव है वो है। तो अब इसमें हम सॉफ्टवेयर्स वगैरह डाल देते हैं। बाकी आप देख सकते हो विंडोज़ वगैरह हमने कर दी। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हुई हो तो बताना, अगर कोई दिक्कत हो तो कमेंट करना वीडियो में, वो भी सॉल्व करें। थैंक यू।